सर्दी खांसी में आराम देने वाले 3 बेहतरीन घरेलू नुस्खे। नंबर 1, अदरक और शहद का सेवन करें। अदरक का रस निकाल कर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं। इसे दिन में 2-3 बार लेवें। अदरक गले की सूजन और खांसी में आराम देता है और शहद गले की कोमलता बढ़ाता है। नंबर 2, तुलसी का काढ़ा पिए। यह काढ़ा सर्दी, खांसी, गले की खराश और जुकाम में बहुत ही फायदेमंद होता है। नंबर 3, भाप लेवें। भाप लेने से नाक खुलती है, गले की सूजन कम होती है और खांसी में राहत मिलती है।